अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो आज मेरे पास है डेल का लैपटॉप है 3542। इसका मदरबोर्ड डेड है, तो हम इसका मदरबोर्ड चेंज करेंगे। और मदरबोर्ड चेंज करने का, कीबोर्ड चेंज करने का, सर्विस करने का, इसकी स्पेसिफिकेशन अपग्रेड करने का तरीका आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले इसका कीबोर्ड चेंज करने का तरीका, ये लॉक बने होते हैं 1 2 3 4 5। इन्हें आराम से आप खोलेंगे, ऊपर की तरफ उठाएंगे, उसके बाद ये 3 पेज इसके कीबोर्ड के नीचे हैं। सर्विस करनी है फिर भी आपको खोलने पड़ेंगे, अगर मदरबोर्ड चेंज करना है फिर भी खोलने पड़ेंगे। उसके बैटरी के ये दोनों लॉक दबा के ऊपर की तरफ करना है। उसके बाद ये 2 पेज खुले हुए हैं। पहले ये सीडी रोम का पेज, इसे खोलने के बाद आराम से इसे सीडी रोम वायर निकल गया। उसके बाद अगर आपने इसकी रैम और हार्ड वगैरह चेंज करनी है तो ये एक पेज है सिर्फ, ये खोल के, और एक पेज ये हार्ड ड्राइव का पेज है। इसमें अभी HDD इंस्टॉल है, ये तोशिबा ब्रांड की। अगर SSD लगानी है आपको इजीली सिर्फ एक पेज खोलना पड़ेगा, और एक हार्ड चेंज करनी है एक पेज ये हार्ड का खोलना पड़ेगा। अगर रैम चेंज करनी है, और रैम की स्लॉट इस लैपटॉप में सिर्फ एक ही है, एक टाइम में एक ही रैम लगती है, वो चाहे आप 4 GB लगा लें चाहे 8 GB लगा लें। PC3L। कुछ पेज जो है ना इसके पहले ही खुले हुए हैं। इसके सारे पेज आपने चेक कर लेने खुल गए। उसके बाद आपने ओपनर की मदद से आराम से इसे ना ऐसे इसके बॉडी को लॉक वगैरह जो वो खोल लेंगे। बॉडी के लॉक वगैरह ये खुल के सी पैनल या इसका ये माउस पैड चेंज करना है, उसके लिए आपको ये 3 पेज खोलने पड़ेंगे माउस पैड के लिए। ये सी पैनल मैंने साइड पे रख दिया। ये आप मदरबोर्ड देख रहे होंगे, यहाँ से ये डैमेज है। ये मदरबोर्ड यहाँ से डैमेज है, तो इसलिए इसका मदरबोर्ड ही चेंज हम करेंगे। न्यू यूज्ड में की मदरबोर्ड मैंने ना ऑलरेडी हायर करके रखा हुआ है। ये मेरे पास यूज़ मदरबोर्ड पड़ा हुआ था, ये मैं इसमें इंस्टॉल करूँगा। उसके लिए आपने ये 2 पेज ये खोलने हैं। ये VGA केबल है इसकी। ये USB और जो है ना SD कार्ड। ये मदरबोर्ड के पेज, ये स्पीकर है इसके, और जो है पीछे आपने ये वाईफाई का कार्ड जो है इसका भी पेज आपने खोल लेना। पेज खुल गया और ये मदरबोर्ड हमारा लॉक हो गया।
ये इसका सीमोस सेल, इसके अलावा ये इसकी रैम। ये मदरबोर्ड हमारा जो ख़राब था वो मैंने साइड पर रख दिया, जो सही वाला मदरबोर्ड है वो पकड़ूंगा मैं। यहाँ रैम लगाऊँ, रैम लगाने के बाद सीमोस सेल लगाने से पहले आपने सेल की पावर चेक कर लेनी है, सेल ओके है या नहीं ओके। तो चेक करने का तरीका, आप इसे वोल्टेज पे सेट करके ब्लैक और रेड, सीमोस इसका ख़राब है, 1 पॉइंट कुछ आ रहा है, तो यहाँ पे 3 पॉइंट समथिंग कुछ होना चाहिए। ये सीमोस वेस्ट है हमारा। ये यूज्ड में सीमोस पड़ा था मेरे पास एक, ये मैं चेक कर लेता हूँ। ये ओके है, 3.21 ये बिल्कुल ओके है। ये सीमोस लगाऊंगा मैं इसमें। इसे साफ कर लूँगा अच्छी तरह। लगाने के बाद ये एक दफ़ा यहाँ से भी चेक कर लूँगा। ये देखें इंस्टॉल हो गया हमारा ये सीमोस, ओके। उसके बाद ये बैटरी का लगा दिया मैंने। मदरबोर्ड इस तरह रखूँगा। रखने के बाद ये इसका डीसी जैक, चार्जिंग जैक जिसे बोलते हैं, और ये बीजी केबल, ये स्पीकर, यूएसबी की कार्ड, ये सीडी रोम का। सब कुछ लगाने के बाद ये पेच वगैरह इसके पूरे करूँ। ये सीप पैनल पकड़ेंगे आप। ये पावर बटन, अरे G6 पे ही बॉडी आपने को 1000 G6 1000 चार्जर लगा के मैंने चेक कर लिया। ये मदरबोर्ड ओके है हमारा। इसमें अभी हार्ड ड्राइव लगने वाली है और इसके बाद ये फाइनल है हमारा मदरबोर्ड।